अगर आप भी हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करिए मेरा ये चैनल डॉक्टर एजुकेशन और बेल का आइकन दबाइए ताकि आप आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाएं। नमस्कार, आज हम बात करेंगे अस्थमा की। अस्थमा में आपकी सांस की जो नलियां हैं इनमें स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाती है और ये पतली हो जाती हैं। इनका जो हवा जाने का रास्ता है वो नैरो हो जाता है, पतला हो जाता है। इस वजह से आपको सांस लेने में दिक्कत होती है, आपको खांसी आती है और साथ ही सांस लेने में एक सीटी की आवाज भी आ सकती है। इसे वीजिंग कहते हैं। अस्थमा का जो मूल कारण है वो एक एलर्जिक रिएक्शन है, जो कि आपको कई चीजों से एलर्जी हो सकती है, जैसे कि डस्ट, धूल मिट्टी में कुछ माइट, उनसे एलर्जी, पोलन ग्रेन से एलर्जी, किसी खाने से एलर्जी, दवाइयों से एलर्जी, जानवरों के आसपास रहने से, उनके बाल से या उनमें जो कीड़े होते हैं उनसे एलर्जी, धूल से, स्मोक से या सिगरेट से एलर्जी, स्ट्रेस से, एक्सरसाइज से एलर्जी और सीजनल एलर्जी जो कि मोस्ट प्रोबेबली ठंड से होती है, ठंड के मौसम में। तो इन सब चीजों में से कोई ना कोई एक चीज है जो कि आपका अस्थमा का अटैक ट्रिगर करती है और इस ट्रिगर के साथ धीरे धीरे आपके सांस की नलियां सूजनी शुरू हो जाती हैं और उनमें जो रास्ता है वो सिकुड़ना शुरू हो जाता है। इस वजह से आपको दिक्कत होती है। अब अगर ऐसा होता है तो आप नॉर्मली अस्थमा की दवा लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं जिनमें आपको तुरंत डॉक्टर के पास इमरजेंसी में जाना चाहिए। अगर आपको अस्थमा का अटैक आ रहा है या फिर आपके हाथ, पैर या चेहरे या लिप्स नीले पड़ रहे हैं तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाइए। आपको अगर सांस के साथ पसीना आ रहा है या छाती में दर्द हो रहा है तो भी आप डॉक्टर के पास तुरंत जाएंगे। अगर आपको सांस में दिक्कत के साथ कंफ्यूजन, चक्कर या नींद आ रही है साथ में, या बेहोशी का आलम आ रहा है तो आप तुरंत हॉस्पिटल जाएंगे। अस्थमा के साथ बहुत तेज दिल की धड़कन होना या बहुत ही ज्यादा सांस में दिक्कत होना भी एक खतरे की अंदेशा है। तुरंत इमरजेंसी जाइए। अब अस्थमा का इलाज दो तरीके से होता है। एक जिसे हम कहते हैं रेस्क्यू। रेस्क्यू का मतलब है कि आपको जब अटैक आ गया है तो अब आपको हमें बचाना है। तो रेस्क्यू का मतलब होता है कि बंद हुई सांस की नलियों को हमें खोलना है। और दूसरा होता है प्रिवेंशन। प्रिवेंशन का मतलब है कि आगे कभी ऐसा अटैक ना आए उसके लिए कोशिश करनी है। इसमें रेस्क्यू तो हमारा काम है, लेकिन प्रिवेंशन आपका काम है, क्योंकि आपको ये जानना जरूरी है कि ये इसमें से कौन सा ट्रिगर है जिसकी वजह से आपको एलर्जी होती है, अस्थमा होता है। तो इसमें कुछ टेस्ट आते हैं जिसमें कि हम स्किन टेस्ट और ब्लड टेस्ट करके देखते हैं कि आपको किस चीज से एलर्जी है। कई बार ये पकड़ी जाती है, कई बार नहीं भी पकड़ी जाती। इसमें आपका ऑब्जर्वेशन भी बहुत जरूरी है। आपको धीरे धीरे पता चल जाता है कि किस चीज के आसपास आने से आपको अटैक आता है। दूसरी चीज हम जो करते हैं, छाती का एक्सरे करते हैं, हम आपका लंग्स का फंक्शन टेस्ट देखते हैं और हम आपका एक ब्लड गैस एनालिसिस करते हैं जिसमें हम आपके खून के अंदर ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और बाकी की बहुत सारे गैसेस का लेवल देखते हैं कि अगर आपको अटैक आ रहा है तो क्या आपके खून में प्रॉपर ऑक्सीजन जा रहा है, क्या वहां से कार्बन डाइऑक्साइड प्रॉपर बाहर जा रहा है या नहीं। तो ये बेसिक टेस्ट्स होते हैं अस्थमा के। और अस्थमा का ट्रीटमेंट, रेस्क्यू ट्रीटमेंट जो हमने बताया, उसमें बेसलाइन ब्रोंकोडायलेटर्स यानी सांस की नलियों को खोलने वाली दवाएं होती हैं जो कि गोली में भी आती हैं और इनहेलर्स में भी आती हैं, जो कि नॉर्मली कई अस्थमा का पेशेंट्स रेगुलरली लेते हैं। और स्टीरॉइड्स दूसरे लाइन ऑफ ट्रीटमेंट्स होते हैं, क्योंकि एलर्जी को कम करने के लिए या प्रिवेंट करने के लिए 2 डोज स्टीरॉइड्स भी दिए जाते हैं। ये भी ओरली गोली के साथ या फिर
इनहेलर की तरह दे सकते हैं। तो ये 2 बेसलाइन ट्रीटमेंट्स होते हैं अस्थमा के। इसके अलावा लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट्स में आपको सबसे जरूरी है एलर्जन से दूर रहना और अस्थमा का ट्रिगर पहचानना। धूल मिट्टी इनसे दूर रहना, स्मोक से दूर रहना, अपने बेड शीट्स तकिए के ऊपर आप डस्ट प्रूफ बेड शीट्स बिछाइए और घर को साफ सुथरा रखिए। कारपेट को वैक्यूम क्लीनर से रेगुलरली साफ करिए। इन सब चीजों से आप अस्थमा के अटैक से बच सकते हैं। अस्थमा का कोई परमानेंट इलाज नहीं है, मतलब उसे जड़ से खत्म नहीं किया जा सकता। ये आपकी एक एलर्जिक रिस्पॉन्स की वजह से होता है और इस तरीके का एलर्जिक रिस्पॉन्स जिंदगी भर कभी भी हो सकता है। सही तरीके से प्रिवेंट करने से हो सकता है कि ऐसा एलर्जिक रिस्पॉन्स फिर से ना आए, लेकिन कोई और इलाज से ये किसी भी तरीके से जड़ से खत्म नहीं किया जा सकता। हर इलाज के बाद ये फिर वापस आ सकता है। तो अस्थमा को भी आप मैनेज कर सकते हैं समझ के। ठीक, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे सबको शेयर जरूर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल का आइकन दबाइएगा ताकि आपको आने वाले सारे वीडियोस जरूर मिलें। थैंक यू।